ऐसा तो है कि बाजवा साहब ऐसे शगुफे छोड़ने के लिए आजकल बिल्कुल वेले हैं, बिल्कुल फ्री हैं। आज वो कहते हैं कि उनके संपर्क में मैं मैं उनसे पूछना चाहूंगा कि जब बाजवा साहब के सगे भाई जंग सिंह बाजवा कांग्रेस छोड़ के भाजपा में जा रहे थे जिनके साथ वो एक ही घर में रहते हैं क्या वो उनके संपर्क में थे जब प्रताप सिंह बाजवा की लीडरशिप को छोड़ के संदीप जाकड़ भाजपा भाजपा में जा रहे थे और राजकुमार चब्बे वाला आम आदमी पार्टी में आ रहे थे क्या वो अपने विधायकों के संपर्क में नहीं थे सो so, बाजवा साहब को शगुफे छोड़ने की आदत है उनको छोड़ने दीजिए बिल्कुल इरेलीवेंट हो चुके हैं मीडिया में और कैसे आए ऐसे शगुफे छोड़ेंगे बाजवा साहब तो ही वो आप उनसे सवाल करोगे नहीं कौन पूछता है आजकल सुनिए पहले देखिए को पहले जवाब दे उन्होंने वैसे तो उनकी बात बिल्कुल इरेलीवेंट है बिना सिर पैर के उसमें कोई सच्चाई नहीं है लेकिन मैं बाजवा साहब को बताना चाहूंगा कि अगर मैं उनकी बात भी बड़ी करूं उनकी बात भी सच मानूं तो बाजवा साहब के पास आज पंद्रह विधायक हैं अगर उनको कहीं ना कहीं से बत्तीस जोड़ भी लें तो उनकी गिनती बनेगी बनेगीवन उनकी सरकार नहीं बनती हमारे पास नाइनटी सिक्स है अगर उसमें से बत्तीस कम भी कर ले तो वो बनती है चौसठ सिक्सटी हमारी सरकार टूटती नहीं सो बाजवा साहब ऐसी बेतुकी बेहुदा बिना सिर पैर की बयानबाजी करने से बेहतर है आप एक रिस्पॉन्सिबल ऑपोजिशन की भूमिका निभाएं मैं बाजवा साहब को एक चैलेंज करता हूं कि वो एक दिन दो दिन चार दिन दस दिन महीना महीने जितना मर्जी टाइम ले एक टाइमलाइन दे दे वो बत्तीस विधायक ज्वाइन कराने तो दूर अपने साथ बिठा के आपके सामने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ले मैं लूंगा या अगर वो उस तारीख तक नहीं बाजवा जी बत्तीस विधायक अपने साथ बिठा के फोटो भी खिंचवा सकते तो विधायक से और लीडर ऑफ ऑपोजिशन से इस्तीफा दे दे अभी जाइए बाजवा साहब के पास उनसे पूछिए कि अमन ये चैलेंज दिया है उनकी बेतुका बयानबाजी के ऊपर आ सो मेरे कहने का मतलब है ये आज से दस दिन पहले भी उन्होंने कहा था तीस हो गए अब बत्तीस हो गए अब कल को चार दिन बाद चौंतीस हो जाएंगे सो ऐसी मैं आपसे मीडिया से को रिक्वेस्ट करूंगा कि ऐसी एक एक आ, मस्करे पॉलिटिशियन की जो कि हर चौथे दिन नई मस्करी छोड़ देता है उसकी आप बेतुकी बयानबाजी को क्यों सीरियसली लेते हो सो उनको मजाक करने की आदत है करने दो